अस्सलाम वालेकुम गाइस, सब कैसे होंगे। आज हमारे पास आया है सीजो का अल्टरनेटर, जिसको हम जनरेटर भी बोलते हैं, अल्टरनेटर भी बोलते हैं। ये 24 वोल्ट का। इसका ज़रा चार्जिंग का मसला था थोड़ा सा, कि ये चार्ज नहीं कर रहा था। चलिए आइए इसको खोलते हैं, क्या मसला है इसका। कार्बन बुश का भी मसला हो सकता है, इलेक्ट्रीफायर भी शॉर्ट हो सकता है। कार्बन बुश भी सही खड़े हैं इसके। चलिए चलते हैं, पूरी वीडियो में देखते हैं क्या मसला है। इसलिए तो हर कोई देखता है किस तरह काम कराएंगे। काला क्यों हो जाए, काले देख ले, तू गोरे देख ले।